ना कोणतीही शिकवणी ना अभ्यासिका गोंदियातल्या आमगाव तालुक्यातल्या साले कसा सारख्या दुर्गम भागातल्या सचिनने जे यश ते अनेकांसाठी प्रेरणादायी आहे घरीच ऑनलाईन अभ्यास करत सचिनने परीक्षेत बाजी मारली आहे सचिन आज आपल्या भावना प्रयास और पहले दो में मैंने प्रीलिम्स क्लियर आ, नहीं किया लेकिन बाद में लगातार तीन बार मैं इंटरव्यू स्टेज तक पहुंचा हूं और अभी मेरा रैंक आया है अभी जाके काफ़ी अच्छी फीलिंग है मेरे ख्याल से ये दुर्गम भाग जैसे सालेकसा तालुका जैसी या गोंदिया जिले जैसी नक्सलग्रस्त जिले को युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगे नहीं मैं युवाओं को यही संदेश दूंगा कि सिविल सेवा या अन्य किसी सेवा की तैयारी अवश्य करनी चाहिए ताकि देश की प्रगति में एक योगदान दिया जा सके और अपने माइंड में ये बात नहीं रखनी चाहिए कि आप किस जोग्राफिकल लोकेशन में हैं क्योंकि उससे कोई असर पड़ता नहीं है आप ऑनलाइन भी पढ़ाई कर सकते हैं और हर तरह के रिसोर्सेज तो आपको अवेलेबल आज की तारीख में हो जाते हैं तो यही मैं संदेश देना चाहूंगा सालेकसा हा अति संवेदनशील भाग है तिथे अभ्यास करत सचिन ने साहशे अट्ठाइन शिविर रैंक मिलो दिया भावना है भावनाएं बोले तो एक शिक्षक होने के नाते मुझे ऐसा लगता था कि मेरे स्टूडेंट में से कोई इस इसमें जाए यूपीएससी में या जितने कंपटीशन एग्जाम है उसमें लेकिन सफलता नहीं मिलने के कारण मैं अपने बच्चे की तरफ ध्यान दी उसका सपना था एन करके आगे जाने का बाद में उसमें कुछ स्वास्थ्य प्रॉब्लम आने के कारण वो जो है उसने ग्यारहवीं से यू के लिए तैयारी शुरू कर दी थी और उस तैयारी को इतने साल लगे और धीरे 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 क्यों ना हो उसने अपनी मंजिल को पा लिया इसके लिए एक माँ होने के नाते इससे बड़ी खुशी की बात मेरे लिए कुछ नहीं हो सकती मैं सभी जो युवा लड़के हैं जो गोंदिया जिले के हैं जो दुर्गम भाग साले कसा के हैं उनसे कहना चाहूँगी कि महंगे महंगे कोचिंग क्लासेस के लिए माँ बाप के पैसे खर्च करके बाहर रह के जो हासिल होता है वो घर में भी रह के हासिल होता है उसके लिए अपना एक ही मित्र है वो है पुस्तकें किताबें सबसे ज़्यादा अपना मित्र बना और सोशल मीडिया से दूर रहो आज मेरा लड़का इस जगह पे है लेकिन उसका ना व्हाट्सअप है ना फेसबुक में है वो ना इंस्टाग्राम में है पूरे सोशल मीडिया से दूर है तो सबसे ज़्यादा टाइम उन्होंने पुस्तक को देना चाहिए और ज़रा फ्रेंड सर्कल जो है बाहर घूमने का वो कम करना चाहिए और इस प्रकार ये एक प्रयोग करके मेरे बच्चे को जो यशस्वीता मिली है मैं चाहती हूँ कि आने वाले समय में गोंदिया जिला इस मामले में सबसे आगे रहे चार वेळा अपयश आलं तरी हार न मानता पाचव्या प्रयत्नात त्याने हे यश मिळवलंय आम्हाला या गोष्टीचा फार अभिमान आहे आणि आनंदाची बाब आहे आम्हाला की आज माझा मुलगा सीची परीक्षा उत्तीर्ण झालेला आहे यापूर्वी त्याने यापूर्वी पण त्या परीक्षेत त्याला येथे एवढं ये यश ये मिळालेलं नव्हतं पण त्याने सतत आपला परिश्रम सुरू ठेवला आणि निरंतर अभ्यास केला त्याच्यामुळेच आज हा आनंदाचा दिवस आम्हाला मिळालेला आहे आणि मी सर्व लोकांना सांगू इच्छितो की लोकांना असं वाटतं की आपण जर दिल्लीला गेलो त्यामुळेच आपला मुलगा काही मोठा शिकू शकतो उच्च शिक्षण घेऊ शकतो पण माझ्या मुलानं हे सगळे लोकांना सांगितलेलं आहे आज फार मोठी त्यांना हे एक परीक्षा उत्तीर्ण करून लोकांना सांगितलं आहे की आपण घरी राहूनसुद्धा ऑनलाईन ह्या अशा मोठ्या परीक्षासुद्धा यात यश मिळवू शकतो आणि आपले नाव आणि आपल्या परिवाराचे नाव सर्वांचे नाव उज्ज्वल करू शकतो अशी या माझ्या मुलानं फार मोठे लोकांसमोर उदाहरण प्रस्तुत केलेलं आहे सचिनच्या या यशामुळे त्याचं सर्व स्तरातून कौतुक होतंय मुंबईत ब्युरो रिपोर्ट